प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही स्काईमेट AQI ऐप डाउनलोड करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल। नमस्कार, उत्तर भारत के मौसम अपडेट में आपका स्वागत है। मैं हूं महेश पालावत। तो जो नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है इस समय जम्मू कश्मीर के ऊपर आ गया है और उसके प्रभाव से जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद तथा लद्दाख में हल्की बर्फबारी और बारिश शुरू हो चुकी है। पंजाब के कुछ इलाकों में और उत्तरी हरियाणा में अंबाला और उसके आसपास भी हल्की बारिश देखी गई है पिछले 24 घंटों के दौरान। अब ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और एक इंड्यूस्ड साइक्लोनिक सर्कुलेशन नॉर्थ वेस्ट राजस्थान और उससे सटे हुए पंजाब और हरियाणा के ऊपर भी बना हुआ है। तो हवाओं की दिशा बदल चुकी है। जो उत्तर दिशा से बर्फीली हवाएं चल रही थी वो अब बदल करके ईस्टर्ली हो गई हैं, यानी इस तरह से हवाएं जब चल रही हैं तो आपने देखा होगा कि जो न्यूनतम तापमान है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और दिल्ली में भी डे और नाइट टेम्परेचर सामान्य से ऊपर बने हुए हैं। इसी तरह से पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश जो कोल्ड वेव कंडीशन चल रही थी वो अवेट हो गई है, यानी सब जगह से तापमान बढ़ गए हैं। अब हमें आज उम्मीद है कि पंजाब के कई इलाकों में बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएंगी और हरियाणा के उत्तरी जिलों में भी आज शाम से बारिश बढ़ेगी और उसके साथ साथ अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, पंचकुला, चंडीगढ़, यमुनानगर, इन इलाकों में भी बारिश की गतिविधियां थोड़ा सा बढ़ेंगी। और अब जो रेन और स्नोफॉल एक्टिविटी है जम्मू कश्मीर के साथ साथ हिमाचल प्रदेश तक भी इसका इजाफा होगा और कल होते होते यानी 4 फरवरी को उत्तराखंड तक बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी और स्नोफॉल भी होगा। पंजाब के कई इलाकों में आज बारिश रहेगी, कल होते होते थोड़ा सा कमी आना शुरू हो जाएगी पंजाब में, लेकिन कल हरियाणा, दिल्ली तथा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ कम से कम लखनऊ तक बारिश की उम्मीद हमें नज़र आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि अगले 2 दिनों तक बारिश जारी रहेगी उत्तर भारत में। उसके बाद 5 फरवरी के आसपास पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और जम्मू कश्मीर के साथ साथ गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और लद्दाख, इन इलाकों से मौसम साफ होना शुरू हो जाएगा, लेकिन हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश और स्नोफॉल की गतिविधियां जारी रहेंगी और धीरे धीरे ये जो रेन बेल्ट है वो आगे की तरफ सरक जाएगी और जो हवाएं इस समय पूर्वी दिशा से चल रही हैं तो वो 5 या 6 फरवरी से एक बार फिर इनकी दिशा बदल जाएगी और ये इस तरह से नदर्ली विंड और नॉर्थ वेस्टर्ली, नॉर्थ ईस्टर्ली विंड आएंगी, जिससे कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और गुजरात के साथ साथ महाराष्ट्र के तापमान गिरने लगेंगे और हम कह सकते हैं कि शीतलहर जैसी स्थिति पैदा हो जाएगी। हालांकि तापमान इतने ज़्यादा नहीं गिरेंगे, लेकिन जो अभी बढ़े हुए हैं वो नॉर्मल के आसपास आ जाएंगे। इसके आगे जो अपडेट होगा हम आपको आगे बताएंगे। स्काईमेट वेदर में अभी के लिए इतना ही। मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।